अगर कोई पूछे कि पंजाब में ऐसी क्या खास बात है तो ये वीडियो दिखा देना उन्हें। खुद चाहे पंजाब कितनी भी मुसीबत में हो, लेकिन अपना कर्म और इंसानियत कभी नहीं भूलता। गांव डूब गए, फसलें डूब गई, लोग परेशान हैं, लेकिन ऐसे टाइम पर भी पंजाब में लंगर लगाए जा रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि वही लोग लंगर लगा रहे हैं जो इस समय मुसीबत में है। खास बात यह है कि ऐसे टाइम पर भी किसी का हाथ नहीं छोड़ा जा रहा, चाहे फिर वो इंसान हो या फिर जानवर। यह है पंजाब की असली पहचान, सेवा, हिम्मत और इंसानियत। और यही चीजें हैं जो पंजाब को खास बनाती हैं।